एवरीवन, वेलकम बैक टू द चैनल। कैसे हो आप सब? आई होप यू गाइस आर डूइंग ग्रेट। सो गाइस, मेरी आवाज़ सुनकर आपको पता चल ही गया होगा कि मेरी तबीयत ठीक नहीं है। 2 दिन हो गए हैं मुझे कोल्ड और कफ हुआ पड़ा है। एक्चुअली क्या हुआ था, जिस दिन करवा चौथ था, आज है 16 अक्टूबर, और करवा चौथ से जस्ट एक दिन पहले मैंने खाई थी आइसक्रीम। इसलिए करवा चौथ वाले दिन मेरी तबीयत ख़राब हो गई, मतलब गले में आइसक्रीम खाने के बाद वो गले में थोड़ा फील होने लग जाता है कि अब आपको कोल्ड होने वाला है और गले की अच्छी तरीके से बैंड बजने वाली है। तो करवा चौथ वाले दिन जैसे तैसे मैंने निकाल लिया। फिर उस दिन मार्केट भी गए थे, तो गाइस उस दिन व्लॉग शूट नहीं कर पाई। एक्चुअली मेरी एक तो तबीयत ठीक नहीं थी, और दूसरा क्या था कि मैं थक गई बोलते बोलते। दूसरा क्या था कि मैं अपना फ़ोन घर पर छोड़ गई थी, और इनके फ़ोन की बैटरी लो थी, दैट्स वाई मैं व्लॉग शूट नहीं कर पाई। और हाँ, मेरे पास लास्ट ईयर जो भी मैं आपको एक बात बताती हूँ, टू बी वेरी ऑनेस्ट, मैं अभी रेगुलर नहीं हो पा रही हूँ व्लॉग्स को लेकर। ओके, जब मैं अपने घर पर थी, जो मेरे बैक टू बैक व्लॉग्स आ रहे थे, एक्चुअली कैमरा इधर है और मैं देख इधर रही हूँ, मैं इधर देखूँ या इधर देखूँ, आप लोग एडजस्ट कर लेना। ओके, तो हाँ ठीक है। तो फिर मैं कंटिन्यू कर रही थी वहाँ पर सब कुछ जब मैं घर पर थी, ठीक है। उसके बाद जब मैं यहाँ पर आई, अपने ससुराल आई, तो फिर थोड़ा थोड़ा टाइम का इशू हो गया, और मेरी तबीयत भी थोड़ी ठीक नहीं थी। दैट्स वाई मैं व्लॉग्स वगैरह जो भी मेरे पास पहले के थे उनको भी मैंने एडिट नहीं करा है। मैं क्या करूँ, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है। मैं अपडेटेड नहीं रह पा रही हूँ व्लॉग्स को लेके। मैंने चैनल क्रिएट किया बहुत ज़्यादा, इतने उससे मैंने शौक से चैनल क्रिएट किया था, वीडियोस भी अपलोड करी थी, और मैं कोई नोन फेस तो हूँ नहीं। आप लोगों को भी टाइम लगेगा मुझे समझने में, ठीक है। तो उसके बाद मैं डिसकंटिन्यू हो गई, और थोड़ा मेरा मोशन ख़त्म हो गया व्लॉग्स को लेके। ओके, सो तो अभी बज गए हैं 12। मम्मी और मेरा हस्बैंड आपको सबको पता है कि कौन, मतलब आप लोग जानते हो, वो लोग गए हुए हैं मूर्थल मंदिर में मत्था टेकने के लिए, क्योंकि हम वहाँ पर जगह बनी हुई है जहाँ पर ये लोग जाते हैं स्टार्टिंग से ही, दिवाली और होली के नियर। तो आज वो लोग, चलो फिर मैं मिलती हूँ आपको ऊपर जाके, और कपड़े सुखाते हैं। ओके, देखते हैं। मशीन रुकी, ये हमारा स्टोर रूम है, और छत पर ही मशीन रखी हुई है। लो भैया, अभी तो 30 मिनट्स दिखा रहा है, और इसके मैं आपको बताती हूँ। तो गाइज, ये स्टोर रूम है, स्टोर रूम में मशीन रखी हुई है मैंने ऊपर छत पर ही, यहीं पे धोकर यहीं पे सुखा लेते हैं कपड़े, तो इजी रहता है। और अभी इसमें 13 मिनट्स दिखा रहा है, तो जब तक मुझे यहीं बैठना पड़ेगा, नहीं तो फिर दोबारा चक्कर लग जाएगा। और स्पेक्स वेयर कर लिया यार। आपको पता है मैंने पहली वीडियोस में जिन्होंने मेरी पहली वीडियोस नहीं देखी, उसमें मैंने कितनी बार आप लोगों को बताया हुआ है कि मैं लेंस वेयर करती हूँ, आई साइड मेरी वीक है। ओके, तो मैंने लास्ट ईयर लेंस लिए थे, आई थिंक 6 लेंसेज थे, मीन्स 6 का पेयर था। ओके, लेंसेज का तो लास्ट ईयर मैंने अगस्त में लिए थे, और वो अब जाके मेरे ख़त्म हुए हैं। करवा चौथ पे मैंने पहने थे वो लेंस वेयर करते, वो लास्ट लेंस थे मेरे पास, मेरे पास लेंस भी ख़त्म हो गए। और लासिक करवाने का भी कुछ सोचा तो था कि लासिक करवा लेंगे, ठीक रहेगा, बट अभी थोड़ा सोच रहे हैं कि सर्दी में ही करवाएं, या अगर करवाएंगे तो यार मेरे को ये स्पेक्स वेयर करे करे काफ़ी साल हो गए, और मैं अब सीरियसली बताऊँ, सीरियसली मैं पक चुकी हूँ ये क्या है ये स्पेक्स वेयर करके, सीरियसली। और इस वजह से मैं अपने ये फ्रेम चेंज भी नहीं कर रही हूँ। मुझे बस ये है कि सिर्फ इससे अब मुझे टाइम पास करना है। और ये स्टोर रूम है, जैसे मैं आपको बता चुकी हूँ, और यहीं पर मैंने अपनी मशीन रखी हुई है। ये रही। अभी ये कपड़े में मेरे को एक चक्कर और लगाना है, मतलब एक चक्कर और चलेगी अभी मशीन, फिर धुलेंगे। ये थोड़े डेलिकेट कपड़े थे, दैट्स वाई मैंने इनके साथ नहीं डालेगी। आपको मशीन की आवाज़ आ रही होगी, दुक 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 चल रही है। 9 मिनट्स बचे हैं, यहीं बैठना पड़ेगा। तो गाइस, यहाँ पर मैं आ गई थी कपड़े सुखाने के लिए, और धूप बहुत ज़्यादा तेज़ थी, इस वजह से मैंने दुपट्टा लिया हुआ था। अक्टूबर के मंथ में इतनी ज़्यादा तेज़ धूप थी कि पूछो मत, ऐसे लग रहा था कि जून जुलाई का महीना चल रहा है, और बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही थी। ये मैंने फ़ास्ट फॉरवर्ड में किया हुआ है, आपको पता चल ही रहा होगा। अगर हमारी लाइफ में हम इतने फ़ास्ट फॉरवर्ड होते, मतलब इतना जल्दी जल्दी सब काम कर रहे होते, तो कितना मज़ा होता।
तो और ये जो कारपेट है ये मैंने आपको दिख रहा होगा वीडियो में, जो ये ड्राई क्लीन करवा कर इसको धूप सुखाने के लिए धूप में सुखाने के लिए, मतलब धूप दिखाने के लिए रखा हुआ था। और अब मैं आ गई थी इस साइड कपड़े सुखाने के लिए। मेरे कपड़े सुखाने का एक तरीका ऐसा होता है कि जैसे प्रेस में ग्रीस बनी होती है, तो मुझे ऐसे होता है कि तार पर भी कपड़े एक ढंग तरीके से सूखने चाहिए बिना किसी वट के। तो गाइस कपड़े मैंने धो के सुखा दिए हैं बोरे, और धूप बहुत ज़्यादा तेज़ है, बहुत ज़्यादा तेज़ है। इस वजह से मुझे दुपट्टा लेना पड़ा सर पर। बहुत ज़्यादा तेज़ है, अक्टूबर के मंथ में इतनी ज़्यादा तेज़ धूप है, बहुत ज़्यादा तेज़ धूप है। इसी वजह से सर्दी और गर्मी, मतलब ठंडा और गर्म हो जाता है तो ज़ुकाम खांसी हो जाता है। क्योंकि अभी गर्मी है, अब नीचे जाऊँगी पंखा चलाऊँगी, वही फिर हाल, ठंडा पंखा चलेगा फिर ठंड लगेगी, तो यही सब है। और छत पर ये कारपेट धोकर सुखा, मतलब धुलवाया, ड्राई क्लीन करवाया था। और थोड़ा ये इसको हवा धूप लगवाने के लिए ऊपर ऐसे जुगाड़ बना के इसको सुखा रखा है, मतलब रख रखा है। और ये कुछ ऐसे है, अभी छत पे क्या है ना, थोड़ा हमारे घर में कंस्ट्रक्शन चल रही है, वुड का काम चल रहा है और थोड़ा काम चल रहा है, दैट्स वाई छत का बुरा हाल है। और पूरे घर का अभी तो थोड़ा सामान वगैरह फैला हुआ है, और धूप की वजह से मुझे दुपट्टा लेना पड़ा, बहुत ज़्यादा कड़क धूप है। और अभी मैं चलती हूँ नीचे, और वो वाले कपड़े तो मैंने डाल ही दिए हैं। अब उसको मैंने डेलिकेट मोड पर डालती हूँ, क्योंकि वो आने जाने वाले कपड़े हैं सारे, ठीक है। तो वो अभी 40 मिनट्स में उनका भी काम ख़त्म हो जाएगा, फिर आकर उनको सुखा दूँगी। एंड अभी मैं जाके नहाऊँगी, उसके बाद आपको मिलूँगी, ओके। इन बिटवीन कुछ होता है तो मैं ज़रूर शूट करूँगी, और नहीं होता है तो फिर मैं आपको मिलूँगी सीधा बाद में। तो गाइज़ मैं नहा के आ चुकी हूँ, अब मैं होंगी रेडी। और मैं कुछ ज़्यादा नहीं करती हूँ जब घर पर होती हूँ, ओके। मॉइस्चराइज़र लगा लेती हूँ, सनस्क्रीन भी मैं कभी कभी लगाती हूँ। फ़िलहाल तो मेरी सनस्क्रीन जो सिंपल लैक्मे की सनस्क्रीन आती है, वो येलो वाली, मैं वो यूज़ करती थी। अभी तो फ़िलहाल वो ख़त्म हो रखी है, तो फिर मैं लैक्मे की एक ब्राइटनिंग डे क्रीम है जिसमें सनस्क्रीन भी है। गाइज़ ये जो मेहंदी है मैंने सिर्फ एक हाथ पे लगाई थी, अपने आप खुद ही से लगाई थी, वो टाइम नहीं था मुझे बाहर जाने का, क्योंकि इस करवा चौथ पे बहुत ज़्यादा बिजी स्केड्यूल था, दैट्स वाई। और अब ये जो है ये निकल रही है पपड़ी के फॉर्म में, तो ये फेस पर और जहाँ जहाँ मैं हाथ लगा रही हूँ वहाँ चुभ रही है। इवन दैट अगर कोई जैसे सिल्की या फिर कुछ वैसा कपड़ा पहना हुआ हो तो उसमें भी अटक रही है। सो या गाइस दिस इज़ माई डेली बेसिक लुक। तो गाइस यहाँ पर सारा मॉर्निंग का काम ख़त्म हो गया था और अप्रॉक्स 1:30 या 2 बज चुके थे, और मैं यहाँ पर आ गई हूँ लंच करने के लिए। लंच मैंने बनाया था क्या बनाया था दाल बनाई थी, येलो वाली दाल। और गाइस कितना फ़नी लग रहा है कि इतना फास्ट फूड में कैसा लग रहा है कि जल्दी जल्दी खाते हुए। और यहाँ पर मुझे खाते खाते मिर्ची लग जाती है, मैं उसमें बोलती भी, अभी देखना, अभी मैं बोलूँगी मिर्ची है मिर्ची है मिर्ची। ओ ये देखो बोला मैंने मिर्ची है मिर्ची है मिर्ची है। पर ठीक था, वो टेस्टी था लंच। मैंने खा पी के हाथ वाथ जोड़ के भगवान के आगे फिर पानी पी लिया था, और उसके बाद फिर मैं अपने बर्तन रखाई थी, दैट्स इट। तो यार गाइज अभी बज चुके हैं रात के 8, और मम्मी और ये आ चुके थे शाम को 4:30 बजे। उसके बाद कुछ था नहीं ज़्यादा शूट करने के लिए, चाय वगैरह पी और जैसे भी जो भी डेली रूटीन होती है वो फॉलो करी। एंड उसके बाद मैंने आज डिनर में बनाई है तोरी की सब्ज़ी। मुझे ज़रूर बताना तोरी की सब्ज़ी किस किस को अच्छी लगती है, मुझे तो बहुत अच्छी लगती है, और मेरी तो वो फेवरेट हो चुकी है काफ़ी टाइम से। और घिया तोरी मेरे को सब अच्छा लगता है, मैं सब खा लेती हूँ, इवन दैट कि मैं टिंडे भी खा लेती हूँ, मुझे टिंडे भी बहुत अच्छे लगते हैं। आई नो आप लोगों में से या औरों में से भी बहुत सारे लोग हैं जिनको टिंडे पसंद नहीं है, पता नहीं क्यों पसंद नहीं आते भाई। हमारे घर में तो टिंडे बहुत मतलब सब खा लेते हैं, बहुत सबको पसंद है, ओके। और और तो कुछ भी नहीं, जो भी था जैसा भी था मैंने आज आपको दिखाया, ओके। और मैं आपको मिलती हूँ अब डिनर करने के बाद, या फिर करते हुए या फिर बनाते हुए, तीनों में से कुछ भी, कहीं कभी भी मैं आपको मिल सकती हूँ, ओके। गाइज़ मैं फिर से आ गई हूँ फास्ट फॉरवर्ड के साथ। और गाइज़ यहाँ पर हो गया था डिनर का टाइम, 8 साढ़े 8 बज गए थे, और मैंने बनाई थी डिनर में तोरी की सब्ज़ी। और गाइज़ कितना फ़नी लग रहा है, हम दोनों कैसे लग रहे हैं, हमारे फेस कैसे लग रहे हैं खाना खाते हुए, ओह माय गॉड इट्स टू फ़नी। और हम साथ में देखे थे बिग बॉस और इन्जॉय कर रहे थे अपना डिनर, दैट्स इट। सो यहाँ गाइज़ जैसे कि आपने देखा डिनर भी हो गया, सब कुछ हो गया है, ओके। तो बैकग्राउंड को थोड़ा मैसी है, थोड़ा अवॉइड करना, बिकॉज अभी हमारे घर में वाइट वॉश हुआ था और कारपेंटर लगा हुआ था। कारपेंटर बीच में काम छोड़ के चला गया है, आई डोंट नो उसने दूसरा कहीं काम पकड़ लिया है, क्या कर लिया है। तो अभी वो बीच में ही था, तो इसलिए अभी ये सोफ़ा कवर वगैरह हमने न्यू करवाए थे, लग नहीं रहे हैं न्यू बनवाए थे, मतलब
क्योंकि ये सारी डस्ट इन पर चली गई है। अभी हमें दोबारा वॉश करवाने पड़ेंगे, ड्राई क्लीन करवाने पड़ेंगे इवन। तो इसको अवॉइड करना। अभी सीनरीज वगैरह कुछ भी नहीं लगी हुई हैं, जस्ट बिकॉज कि कारपेंटर एक बार काम कंप्लीट कर दे उसके बाद ही फिर हम सेटिंग कर पाएंगे। सो तो मेरी लाइफ का एक सिंपल सा डे, जो कि बेसिक सा डे कि सुबह से लेके शाम तक, रात तक मैं क्या करती हूँ। और भी चीज़ें बहुत सारी होती हैं, वो डिपेंड करता है डे टू डे। अगर हम कहीं बाहर गए हैं तो अलग होता है, घर पर रहते हैं तो अलग होता है। दैट्स इट फॉर द टुडेज व्लॉग एंड आई होप यू गाइज आर एंजॉइंग दिस वीडियो। और वीडियो को पूरा देखा करो। आने से पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। आई नो बहुत सारे बंदे सब्सक्राइब कर देते हैं बट बेल आइकन को प्रेस नहीं कर पाते। आई डोंट नो व्हाई, वो भूल जाते हैं या आई डोंट नो क्या रीज़न होता है। सो प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना, ओके। और वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताना। और या दैट्स इट। और मैं मिलती हूँ आपको एक न्यू व्लॉग, न्यू वीडियो के साथ। टिल देन टेक केयर, बाय बाय, गुड नाइट।